السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تبارك وتعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقه وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين مسلیان عنوان کی نسبت سے شیطان کے ہتھکنڈے آپ نے سورہ فاطر کی آیت نمبر 6 کا ایک حصہ سماعت فرمایا جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اہل ایمان کو خطاب کرتے ہوئے کہ بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے بس اسے دشمن ہی جانو اسے دشمن ہی بناؤ دشمن کو دشمن جانو اس کو دشمن بناؤ انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر کہ بے شک وہ بلاتا ہے اور اس کا گروہ اس شیطان کے جو جماعت ہے شیطان کا جو گروہ ہے وہ بلاتا ہے ایک دوسرے کو مدد کے لیے تاکہ وہ تمہیں جہنم میں پہنچا دے تاکہ وہ تمہیں اہل جہنم میں سے بنا دے اس نسبت سے شیطان جو ہتھکنڈے استعمال کرتا ہے اس سے پہلے ہم نے اس کے تعلق سے اس کے ہتھکنڈوں کو دیکھا کہ سب سے پہلے تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ انسان کو شرک میں مبتلا کریں اگر وہ موحد ہے توحید کا ماننے والا ہے تو اس کو شرک میں مبتلا کریں اور وہ کس طریقے سے شرک میں مبتلا کرنے کے لیے ہتھکنڈا استعمال کرتا ہے اس کو ہم نے اس سے پہلے دیکھا تھا اسی کے ساتھ ساتھ جہاں تک تعلق ہے کہ یہ شیطان واضح طور پر دشمن ہے تو دشمن کے تعلق سے ایک بات انسان کو اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ اگر وہ اپنی بھی طاقت کو پہچانتا ہے اپنی کمزوری کو پہچانتا ہے اور دشمن کی طاقت کو اور دشمن کی کمزوری کو پہچانتا ہے تو ایسی صورت میں اس کے لیے کامیابی یقینی ہے
दोनों बातें जरूरी हैं, अपनी कमजोरी अपनी ताकत, दुश्मन की कमजोरी दुश्मन की ताकत। दूसरे, वो अपनी ताकत को तो जानता है मगर दुश्मन की नहीं, तो मुमकिन है कि अगर वो फतेहयाब भी हो जाए तो नुकसान बहुत उठाएगा, कामयाब भी हो जाए तो नुकसान उठाकर कामयाब होगा, अगर अपने आप को पहचानता है दुश्मन को नहीं पहचानता। और तीसरे, ना अपने आप को पहचानता है ना दुश्मन को पहचानता है, ना अपनी ताकत पहचानता है ना दुश्मन की, ना अपनी कमजोरी जानता है ना दुश्मन की, तो ऐसी सूरत में उसे शिकस्त भी होगी और नुकसान भी बहुत उठाना पड़ेगा। इसी तरह दुश्मन के ताल्लुक से एक मकूला, एक कौल मशहूर है कि अगर दुश्मन अकलमंद हो तो उससे फायदा होता है और अगर दोस्त नादान हो नुकसान होता है, नादान की दोस्ती और जी का जंजाल, मगर दुश्मन अगर अकलमंद हो तो उससे भी एक इंसान फायदे में रहता है, फायदा उठाता है। तो हमारा ये जो दुश्मन है बड़ा चालाक है, बड़ा समझदार है, इस एतबार से अगर हम समझबूझ से काम लें, अपने दुश्मन को पहचान लें, उसकी ताकत उसकी कमजोरी, अपनी ताकत अपनी कमजोरी, तो इंशाल्लाह हम फायदे में रहेंगे। इस एतबार से एक सवाल हम अपने सामने रखें और वो ये है कि अल्लाह ताला ने इस शैतान को, उसकी ज़ुर्रियत को क्यों बनाया, इसकी तख्लीक क्यों की, जो इंसानों को बहकाता है, गुमराही में डालता है। जैसे अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों के सामने कहा कि मैं ज़मीन पर अपना खलीफा बनाऊंगा, उस वक्त फरिश्तों ने कहा वइज़ काल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं ज़मीन में अपना नायब अपना खलीफा बनाऊंगा। कालू अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा व यस्फिकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहमदिका व नुक़द्दिसु लक, काला इन्नी आलमु मा ला तालमून, कि अल्लाह तू ऐसे को बनाएगा जो ज़मीन में खून बहाएगा, फसाद मचाएगा, हम तेरी तस्बीह करते हैं, हम्द बयान करते हैं, बुजुर्गी पाकी बयान करते हैं। अल्लाह ने फरमाया मैं जानता हूँ और तुम नहीं जानते। तो ये इंसान को बनाए जाने के ताल्लुक से फरिश्तों ने अल्लाह से कहा था ये ज़मीन में फसाद मचाएगा, खून बहाएगा, अल्लाह ने फरमाया मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। दूसरी तरफ एक रिवायत है किताबुल कद्र के अंदर, बुखारी में है और उसके अलावा दीगर अहादीस की कुतुब में है। सवाल हम अपने जहन में क्या रखें कि अल्लाह ताला ने इस इबलीस को, शैतान को, जो हमें बहकाता है, हमें गुनाह में मुब्तला करता है, क्यों बनाया, ये हमें मालूम हो जाए अल्लाह की मसलहत, अल्लाह ताला ने इसको बनाया, इसकी हिकमत, अल्लाह ताला ने किसी चीज़ को अबस और बेकार नहीं बनाया। रब्बना मा खलक्ता हाज़ा बातिला, ऐ हमारे रब तूने किसी भी चीज़ को बेकार नहीं बनाया। तो एक मुनाजरा है आदम अलैहिस्सलाम का और मूसा अलैहिस्सलाम का, अल्लाह के नबी ने इसको बयान किया। मूसा अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम से कहते हैं खैयबतना वाखरजतना मिनल जन्ना, आपने हमें महरूम किया और जन्नत से निकाला। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से कहा था फला तकरबा हाजी शजरा, इस दरख्त के नज़दीक मत जाना, चले गए। नतीजतन ज़मीन पे उतारा गया। मूसा अलैहिस्सलाम वही कहते हैं कि आपने जो है वो हमें महरूम रखा और हमें जन्नत से निकाला। अब जाहिर सी बात है सारे आदम के बच्चे अब ज़मीन पे हैं, सिलसिला जारी है। इस पर जो है वो आदम अलैहिस्सलाम ने कहा काला आदम या मूसा, ऐ मूसा इस्तफाक अल्लाहु बिकलामिही व खत्तलका बियदीही, कि अल्लाह ताला ने तुम्हें मुंतखब किया नबूवत और रिसालत के लिए और अपने कलाम के लिए और तुम्हारे लिए तौरात को अपने हाथ से लिखा। अतलुमूनी अला अमरिन कद्दरहुल्लाहु अला कबला अन यखलुकनी बिअरबईना सनतन, कि तुम उस बात के ऊपर मुझे मलामत करते हो जिसके ताल्लुक से अल्लाह ने 40 साल पहले
तकदीर की किताब में ये फैसला कर दिया था इस चीज़ का, तुम उसके बारे में मुझे जो है वो मलामत करते हो। अब जाहिर सी बात है, आदम अलैहिस्सलाम न उस दरख्त के करीब जाते, न दुनिया में आते, न इंसानों का सिलसिला शुरू होता, न मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाया जाता, न आपको तौरात दी जाती। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया फहज्जा आदम मूसा, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने ये आदम अलैहिस्सलाम ने ये मुनाजरा जीत लिया। तो मालूम हुआ जैसे फरिश्तों ने अल्लाह के सामने कहा कि ये ज़मीन में खून बहाएगा, इंसान फसाद मचाएगा, ऐसे ही मूसा अलैहिस्सलाम ने आदम अलैहिस्सलाम से कहा हम अपने सामने एक सवाल रखें, और बहुत से लोग ये सवाल अपने जहन में रखते हैं, कोई पूछ लेता है कि आखिर इबलीस को बनाया क्यों गया जो इंसानों को बहकाता है। तो हमें ये मालूम होना चाहिए क्योंकि हमारा दुश्मन है, अल्लाह ताला की इसके पीछे क्या मसलहत है। तो इसका जवाब जो है वो अब आप देखिए कि दिया है उलमा ने कि अल्लाह ताला ने शैतान को इबलीस को बनाया, इसकी हिकमत और इसकी मसलहत क्या है। बिलखसूस अल्लामा इब्ने कय्यम रहमहुल्लाह ने शिफाउल आलील के अंदर इसके असबाब, इसकी हिकमतें बयान की हैं शैतान को बनाए जाने की, इसके तख्लीक की। लिहाजा इस एतबार से आप फरमाते हैं कि इस शैतान को, इबलीस को और उसकी ज़ुर्रियत को बनाए जाने की तफसीलात तो बहुत हैं और वो अल्लाह ताला को मालूम हैं। और जैसे कि फरिश्तों ने कहा ला इल्मा इल्ला मा अल्लमतना, ऐ अल्लाह तू जानता है और हमें उतना ही इल्म है जितना तूने हमें दिया है। तो इस एतबार से हमारे पास इसका महदूद इल्म है, मगर जितना कुछ अल्लाह ने अपनी किताब में दिया, अल्लाह के नबी ने बताया, उसको हम सामने अगर रखें उससे हमें उसके बनाए जाने की हिकमत भी मालूम होती है और उसके साथ साथ उसके हथकंडे भी साथ साथ हमें पता चलते हैं कि वो कौन से हथकंडे इस्तेमाल करता है, कौन से जाल बिछाता है। देखिए इसके बनाए जाने की हिकमत में से एक ये है कि अल्लाह ताला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है और ये उबूदियत अपने तकमील को, अपने मुकम्मल होने को नहीं पहुंच सकती अगर सामने फ्रिक्शन न हो, टकराव न हो। इस एतबार से हमारे पैदाइश का मकसद जो इबादत है, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, वो इबलीस की तखलीक के बगैर, उसकी जुर्रियत की तखलीक के बगैर पूरी नहीं हो सकती जिस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है। अब इस एतबार से आप देखें इबादत उसके अंदर एक चीज जरूरी है, वो है इखलास। इससे पहले जब हमने शैतान के हथकंडे इसके तहत जो दर्स सुना था उसके अंदर हमने इखलास के ऊपर गुफ्तगू हुई थी। अब जाहिर सी बात है कि इबलीस और शैतान और उसकी जुर्रियत का ये हथकंडा है, ये चाल है, वो जाल बिछाता है कि जो अल्लाह ताला के बंदे, अल्लाह की बंदियां अल्लाह की इबादत करती है उसके अंदर खुलूस न रहे, उसके अंदर मिलावट कर देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सल्ला युराई फकद अशरक, मन सामा युराई फकद अशरक, मन तसद्दक युराई फकद अशरक। जिसने दिखाने के लिए नमाज पढ़ी उसने शिर्क किया, जिसने दिखाने के लिए रोजा रखा उसने शिर्क किया, जिसने दिखाने के लिए सदका किया उसने शिर्क किया। मालूम हुआ बंदा नमाज पढ़ता है, उसके दिल के अंदर जो खुलूस को खत्म करने के लिए जिद्दोजहद करता है वो इबलीस है, वो शैतान है और उसकी जुर्रियत है। और नमाज के अलावा हर काम के अंदर वो खुलूस को बर्बाद करने की कोशिश करता है। अब जाहिर सी बात है उसका वजूद ना हो तो इबादत खुलूस के साथ है, तो ऐसी सूरत के अंदर जो है वो इंसान की उबूदियत की तकमील मुमकिन नहीं थी। इस एतबार से इंसान खुलूस के लिए स्ट्रगल करता है, अल्लाह ताला की पनाह चाहता है,
और शिर्क से अपने आमाल को बचाने के लिए मेहनत करता है और अल्लाह ताला की तरफ लपकता है, अल्लाह की पनाह लेता है। अगर उसके सामने ये दुश्मन न हो तो ऐसी सूरत में ये तमाम के तमाम चीजें मुमकिन है नहीं है, इबादत की तकमील मुमकिन है नहीं है। इसलिए इंसान इसके लिए मेहनत करता है। उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु कहा करते थे, ऐ अल्लाह मैंने जितने आमाल किए हैं उसको शर्फ कबूलियत अता फरमा, और ऐ अल्लाह तबारक तआला उसको मेरे जहन से भुला दे, न रहे बांस न बजे बांसुरी। याद रहेगा तो उसके अंदर शैतान तीन काम करता है। नंबर एक, जब इंसान किसी काम की शुरुआत करता है तो शुरुआत में ही खुलूस के अंदर मिलावट पैदा करता है, रिया पैदा करता है, दिखावा पैदा करता है। ठीक है, उसने इब्तिदा के अंदर हिफाजत की, खालिस नीयत से अमल किया, जब अमल कर चुकता है तो उसके बाद दरमियान के अंदर उसको शामिल कर देता है शिर्क को और रिया को और दिखलावे को। और फिर अगर यहां भी वो कामयाब नहीं होता है तो फिर वो कोशिश करता है कि कभी याद रहेगा तो उसके अंदर मिलावट पैदा करे। मिसाल के तौर पर खुलूस को लेकर एक वाकया पढ़ने में आया था कि एक अल्लाह वाला, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करने वाला, अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाने वाला, अल्लाह के नबी का फरमान है, फमन रा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिर बियदिही फइल्लम यस्ततीफ बिलिसानी फइल्लम यस्ततीफ बिकल्बी ज़ालिका ज़ाफुल ईमान। तुम में से जो शख्स किसी बुराई को देखे, अल्लाह ताला ने उसको अगर ताकत दी है हाथ से रोके, नहीं ताकत है जुबान से बोले, नहीं ताकत है दिल में बुरा जाने। ये ईमान का सबसे कम दर्जा है। तो अभी अल्लाह वाला जा रहा था, एक बस्ती से गुजर हुआ तो नदी के किनारे कश्ती में से कुछ शराब के मटके उतारे जा रहे थे, शराब हराम है। अब इसने आओ देखा न ताओ, उसने नहीं अनिल मुनकर बिल यद ताकत से इस बुराई को मिटाने की कोशिश की, डंडा छीना सिपाही से, सात मटके थे शराब के, एक के बाद एक तोड़ने शुरू कर दिए, छह मटके तोड़ चुका, सातवें के लिए जैसे ही उसने डंडा उठाया उसके दिल के अंदर वसवसा पैदा कर दिया शैतान ने, तू कितना बहादुर है। देखिए अब छह तक उसने मेहनत की है, अल्लाह के लिए काम किया है, सातवें में जैसे ही डंडा उठाया वैसे ही इबलीस और शैतान ने उसके दिल में वसवसा डाला, तू कितना बहादुर है, ये मटके जिस बादशाह के वो बड़ा गुस्से वाला है और तू उससे डरा नहीं, बड़ा तू बहादुर है, बड़ा तू जरी है। उसने डंडे को फेंक दिया, मटके को नहीं तोड़ा, बादशाह ने, उसके सिपाहियों ने उसको पकड़ लिया और बादशाह के सामने हाजिर किया। बादशाह बहुत गुस्से वाला था मगर गुस्से पर काबू पाकर उसने पूछा, ठीक है ये शराब हराम है, तुमने तोड़े, छह मटके तोड़ दिए, एक क्यों छोड़ दिया? उसने कहा कि जब तक कि मैंने छह मटके तोड़े थे दिल में ये था कि मैं ये अल्लाह के लिए कर रहा हूं, मगर सातवें मटके में मेरे दिल में शैतान ने वसवसा डाला कि तू कितना बहादुर है, तू कितना जरी है, तो मैंने इसको छोड़ दिया, नहीं तोड़ा। मालूम हुआ कि यहां पर इंसान जो है वो जब इस जिद्दोजहद करता है, खुलूस के लिए मेहनत करता है, तो ऐसी सूरत में अल्लाह उसके दर्जात को बुलंद करता है, उसकी नेकियों के अंदर अल्लाह बढ़ोतरी करता है। अब आप सोचें, इबलीस को तख्लीक किया अल्लाह ताला ने, इसके अंदर हमारे लिए, हमारे खुलूस के लिए, हमारे दर्जात के लिए, अल्लाह ताला की महबूबियत के लिए, रज़ा हासिल करने का अल्लाह ताला ने इसके अंदर ज़रिया बनाया। हमने क्या सुना था? हमने ये सुना था कि दुश्मन से भी अकलमंद को फ़ायदा होता है। अब हमारा काम क्या है? शैतान हमारे खुलूस व इखलास के अंदर मिलावट करने की कोशिश करेगा, मगर हमारा काम यह है कि हमें मेहनत करके, स्ट्रगल करके अपने खुलूस के हर अमल के लिए अल्लाह के लिए करना है, खालिस होकर करना है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियत के ऊपर है, किसी को दिखलावे के लिए नहीं, खालिस अल्लाह ताला के लिए। मालूम हुआ उबूदियत की तकमील, इबादत की तकमील जिस मकसद के लिए अल्लाह ने हमको पैदा किया है वो पूरी नहीं हो सकती, ये मसलहत है इबलीस और शैतान के बनाए जाने की।
हम अच्छी तरह उसको पहचान लें, अल्लाह ने इसको क्यों बनाया जान लें, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, हमको पता है कि फिर हमें खुलूस हासिल करने के लिए मेहनत करनी है, हम पर बिल्कुल ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा कि खुलूस हासिल करना कितना ज़रूरी है, और शैतान अपनी कोशिश करता रहेगा। इसी के ताल्लुक से यहूद कहा करते थे, ताबईन के ज़माने का ये वाकया है कि हम लोग भी इबादत करते हैं, हम लोग भी जो है वो अल्लाह को याद करते हैं, मगर शैतान हमको तो नहीं बहकाता। इस पर असलाफ में से उसका जवाब ये दिया गया कि अगर किसी चोर को, किसी डाकू को किसी घर के अंदर डाका डालना है तो किस घर में डाका डालेगा, मालूम करेगा कि कहाँ पर दौलत है, सोना है, चांदी है, वहाँ डाका डालेगा, जहाँ पर कुछ लेने के लिए नहीं है वहाँ क्या जाएगा लेने के लिए। तो मालूम हुआ कि ये दौलत ईमान की, इस्लाम की, तौहीद की, आखिरत की फिक्र की, ये अहले ईमान के पास होती है, और इबलीस और शैतान उसके ऊपर डाका डालना चाहता है। अब मोमिन का काम है कि अपनी इस दौलत को बचाने की कोशिश करे। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने इसको जो पैदा किया है ये एक फितना है, एक कसौटी है, अल्लाह ताला ने इसको एक इम्तिहान के तौर पर बनाया है, तो जाहिर सी बात है जिंदगी कुल के कुल इम्तिहान है। अल्लाह ताला ने सूरह मुल्क के अंदर फरमाया, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफूर। वही वो अल्लाह तबारक व तआला है जिसने मौत और जिंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारा इम्तिहान ले। और इबलीस को बनाए जाने की एक हिकमत यह है कि जिंदगी इम्तिहान है, और उस इम्तिहान में इबलीस, शैतान और उसकी ज़ुर्रियत और उसके हथकंडे, ये भी आजमाइश और इम्तिहान है, इंसान इसको इम्तिहान समझे। अब जाहिर सी बात है कि अल्लाह ताला ने जब इम्तिहान लिया है हम सब का, तो अल्लाह ताला ने हमें कुछ देकर भेजा है, इम्तिहान हमेशा कुछ देकर लिया जाता है। ऐसे ही इस इबलीस से मुकाबला करने के लिए, शैतान के हथकंडों से बचने के लिए अल्लाह ताला ने हमारे लिए भी, हमें भी असला से लैस करके भेजा है। जैसे वो हमारे लिए बहकाने की कोशिश करता है, अल्लाह ने हमें निहत्ता नहीं छोड़ा, अल्लाह ने हमारे लिए बहुत से ऐसे असबाब पैदा किए कि हम उसका मुकाबला करें, वो सारी चीज़ें अल्लाह ने हमें दी हैं, और उसके ज़रिए से हम शैतान को परास्त कर सकते हैं, उसको हरा सकते हैं। वो हमें हराने की कोशिश करता है, हम उसको हरा सकते हैं अल्लाह की नुसरत से, अल्लाह की मदद से, और अल्लाह ने जो हमें दिए हैं ज़राए उससे मुकाबला करने के लिए उसके ज़रिए से। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह आल इमरान में फरमाया, सूरह आल इमरान की आयत नंबर 179 के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जो इम्तिहान है इंसान का, इसके जरिए से अल्लाह तबारक व ताला जो है वो अलहदा करता है अपने मुखलिस बंदों को, और अलहदा करता है अल्लाह तबारक व ताला जो खबीस और तैयब, उन दोनों को अल्लाह तबारक व ताला अलग अलग करता है। और इस एतबार से आप देखिए कि ये जो तमीज है, अलग करना है अपने मुखलिस पाकीज़ा को, और अल्लाह ताला ने अलग करना है खबीस को। माँ का अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला, मा कान अल्लाह लियज़र अल मुमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ अल खबीसा मिन तय्यिब, कि अल्लाह तबारक व ताला खबीस और तय्यब को अलग अलग करके रहेगा। अब जाहिर सी बात है कि इबलीस अगर न हो, शैतान और उसकी ज़ुर्रियत न हो, तो ऐसी सूरत में ये मुमकिन ही नहीं है कि उसके खालिस बंदे, पाकीज़ा बंदे और जो लोग खबीस हैं उन, वो अलग अलग नहीं हो सकते। इससे पहले जब हमने शैतान के हथकंडे इसी उनवान के तहत सुना था, तो इसकी तीन अकसाम हमने देखी थी। एक तो वह है इबलीस, तमाम शैतानों का सरदार, जो जिन्नों में से है, वमा काना मिनल जिन, वो जिन्नों में से है, और जिन्नों की जुर्रियत, उनकी औलादें, जिन्नात में शादी होती है, उसमें मेल है, फीमेल है, और उसके साथ साथ जो है वो उनकी औलादें भी होती हैं, और उनकी औलादें हैं, उनकी जुर्रियत है, उसके अंदर नेक भी हैं,
उसके अंदर खबीज भी हैं जिन्नात के अंदर, इसी तरीके से शैतान इंसानों में भी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने ये भी कैटेगरी बनाई कि जिन्नात में से और शैतान इंसानों में से शैतान के साथी हैं, और ये भी शैतान है जो नबियों के दुश्मन बनाए गए, अहले ईमान के दुश्मन बनाए गए, और ये एक दूसरे की मदद करते हैं। इबलीस, जिन्नात शैतान और इंसान शैतान, ये एक दूसरे की मदद करते हैं। किस लिए? अहले ईमान के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ, दीन के खिलाफ, कुरान के खिलाफ ये एक दूसरे की मदद करते हैं। शयातीन इनके दिलों में बातें डालते हैं इस्लाम के खिलाफ, दीन के खिलाफ, कुरान के खिलाफ, अहले ईमान के खिलाफ। मालूम हुआ कि यहां पर अल्लाह तबारक व तआला इस कश्मकश के अंदर खबीस और तैयब को अलग अलग करता है, और ये उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जब तक के शैतान और उसकी जुर्रियत की कसौटी ना हो। जाहिर सी बात है, जब तक के जो सोना है कुंदन, उसको आग में जब तक तपाया ना जाए, उस वक्त तक उसमें से जो खालिस है और जो तैयब है और जो खबीस है, जो खालिस है और जो मिलावट है, बातिल है, वो अलग अलग नहीं हो सकता जब तक कि उसको भट्टी में ना डाला जाए। तो ऐसे ही इस आजमाइश की भट्टी के अंदर अल्लाह ताला अहले ईमान को डालता है ताकि इसके जरिए से अल्लाह ताला खबीस और तैयब को अलग अलग करें। और अगर इबलीस और उसकी जुर्रियत की तख्लीक ना होती तो ये मुमकिन नहीं था। इसी के साथ साथ अल्लाह ताला ने अपनी कमाल कुदरत का इजहार किया है कि अल्लाह क्या कुछ पैदा करने की कुदरत रखता है, अपोजिट, मुतजाद, एक दूसरे के मुखालिफ। अल्लाह ताला ने आसमान को बनाया, उसके बिल मुकाबिल ऊंचाई के मुकाबले में पस्ती में जमीन को बनाया, और ये दोनों जोड़ा है, जमीन का आसमान जोड़ा है। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत को बताया, बुलंदी भी बनाई, पस्ती भी बनाई, जमीन भी बनाई, आसमान भी बनाया। दूसरी तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने नूर बनाया, रोशनी बनाई, दिन को उजाला है, और अल्लाह ने रात बनाई, अंधेरा बनाया। इसी तरह अल्लाह ने हिदायत का सामान फरमाया और गुमराही के रास्ते भी दुनिया के अंदर मौजूद है, नूर बनाया, जुलमात, एक दूसरे की जिद। इसी तरीके से जन्नत बनाई, जहन्नम बनाई, आग बनाया, पानी बनाया, एक दूसरे की जिद, सर्द बनाया, गर्म बनाया। ऐसे ही अल्लाह ने तैयब बनाया और खबीस बनाया, ऐसे ही अल्लाह ताला ने इंसान को जो तखलीक किया और अल्लाह ताला ने जिन्नात को जो तखलीक किया और अल्लाह ने फरिश्तों को तखलीक किया। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, खुलिकतुल मलाइकतु मिन नूर, खुलिकतिल मलाइकतु मिन नूर, के अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नूर से पैदा किया, अल्लाह ताला ने जिन्नात को आग की लपट से पैदा किया, और अल्लाह ताला ने आदम को बनाया जिसका जिक्र तुम्हारे लिए किया गया मिट्टी से। तीनों मखलूक हैं और फरिश्ते सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की फरमाबरदारी करते हैं, उनकी क्रिएशन में, उनकी तखलीक में अल्लाह ताला ने सिर्फ फरमाबरदारी रखी है। अल्लाह ताला चाहता तो इंसान और जिन्नात को भी ऐसा पैदा कर सकता था। दूसरी तरफ इंसानों के अंदर अल्लाह ताला ने फालहमहा फुजूरहा व तकवाहा, उसके अंदर फुजूर भी रखा और तकवा भी रखा, अल्लाह ताला ने उसमें खैर भी रखा, अल्लाह ने उसमें शर भी रखा, और खारिज के अंदर खैर का रास्ता बताया, नबियों को भेजा, किताबों को भेजा, फितरत उसकी इस्लाम बनाई, और शर और खैर दोनों इंसान के अंदर मौजूद है। अब इंसान को इख्तियार दिया, इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा, ये भी रास्ता है, ये भी रास्ता है। शैतान और उसकी जुर्रियत अंधेरों की तरफ, गुमराही की तरफ बुला रही है, और दूसरी तरफ अल्लाह उसका रसूल जन्नत की तरफ बुला रहा है, बशारत की तरफ बुला रहा है। और इस एतबार से आप देखिए कि ये तमाम मुतजाद चीजें पैदा करके अल्लाह तबारक व तआला की इसके अंदर कमाल कुदरत का इजहार ये यहां पर हमारे सामने आता है इबलीस की तखलीक के जरिए से। आप देखिए ना, ऐसी मखलूक नहीं है जो सिर्फ अल्लाह का कहा मानती है, नाफरमानी नहीं करती। सूरज है, चांद है, फरिश्ते हैं, सब अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करते हैं, मगर इंसान की तख्लीक का जो मकसद है उसके तहत इंसान में दोनों चीज़ें रखकर उसको इख्तियार दिया गया कि
कि वो अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी में गुम कर दे, और ये मुमकिन नहीं था जब तक कि फ्रिक्शन उसकी तरफ एक खींचने वाली, शर की तरफ खींचने वाली ताकत नहीं होती कि तुम अपनी मर्जी का इस्तेमाल कैसे करोगे। वहां पर तो चॉइस ही नहीं है, फरिश्तों के पास, दूसरी मखलूक के पास चॉइस नहीं है, तुम्हारे पास चॉइस है। इधर भी शैतान और उसकी जुरियत बुला रही है और इधर अल्लाह और उसका रसूल है, चॉइस तुम्हारे पास है, तो तुम अपनी मर्जी को शैतान की मर्जियात के खिलाफ अल्लाह की मर्जी में, उसकी रसूल की मर्जी में गुम करते हो या नहीं, और अगर करते हो तो तुम बुलंद दर्जात को पाओगे, अल्लाह की रजा को पाओगे, अल्लाह की जन्नत को पाओगे। सूरज के लिए क्या है? है जन्नत, है जहन्नम? उसको तो लपेट कर आग में डाल दिया जाएगा, सारी मखलूक को फना कर दिया जाएगा, जितने इंसान और जिन्नात के अलावा जानदार हैं उन सबको मिट्टी कर दिया जाएगा, मगर इंसान का मामला मेंढे की सूरत के अंदर लाया जाएगा, मौत को और जुबा किया जाएगा, और हमेशा इंसान या तो जन्नत में रहेगा या तो जहन्नम में रहेगा। यह मुमकिन था अगर इंसान अपनी मर्जियात के बावजूद, इख्तियार के बावजूद जो है वो अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी की तरफ डाल दे, उसके लिए मुमकिन था कि उसको यह मकाम हासिल होता? नहीं, जैसे दूसरे जानदारों को नहीं हासिल हुआ। तो ये फ्रिक्शन, ये खिंचाव इबलीस और ज़ुर्रियत का इसलिए है कि हम उसकी तरफ न जाते हुए अल्लाह तबारक व तआला को राजी करें कि हमारे पास चॉइस होने के बावजूद भी हमने अल्लाह के रास्ते को इख्तियार किया, उसके रसूल के रास्ते को इख्तियार किया। ये इबलीस के बनाए जाने की मसलहत है। जब ये हमारे ऊपर ओपन अप होता है, हमारे ऊपर खुल जाता है, तब हमें मालूम होता है कि नहीं, हमें अब जिंदगी कैसे गुजारनी है और ये हमारा दुश्मन है, इसको क्यों पैदा किया गया है, अल्लाह ने इसको क्यों बनाया है, अब हम इससे फायदा कैसे उठा सकते हैं बजाय नुकसान उठाने के। लिहाजा इसी के साथ साथ आप देखिए, एक उसूल है कि जिद से किसी चीज का हुस्न निखरता है। तबय्यिनुल अशियाउ बि अज़दादिहा, अशिया की हकीकत जिद से समझ में आती है। जाहिर सी बात है कि अगर तीखा ना होता तो मीठा उसका लुत्फ हमें नहीं मिलता, दोनों मुतजाद चीजें हैं। उमूमन ऐसा होता है कि जब मुंह तीखा हो जाता है तो फिर हम उसको जायल करने के लिए मीठा खाते हैं, तो जाहिर सी बात है इसकी कद्र, इसकी कीमत हमको होती नहीं अगर ये दोनों अपोजिट नहीं होते। तो किसी एक चीज की अहमियत और उसकी खूबसूरती उस वक्त वाजे होती है, खुलकर सामने आती है, जो उसके अपोजिट में उसकी जिद चीज मौजूद हो। इसी तरीके से इंसान ने गरीबी देखी हो तो उसके बाद जब पैसा आता है तो उसको उसका लुत्फ मिलता है, दिन भर भूखा प्यासा रहता है रोजे से और जब इफ्तार करता है तब उसको खाने का लुत्फ मालूम होता है। तबय्यिनुल अशियाउ बि अज़दादिहा। लिहाजा यहां पर आप देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा किया, लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम, इंसान को हमने बेहतरीन साख्त पर पैदा किया, फिर नीचों में सबसे नीचे डाल दिया। अब जो ईमान लाएगा, अमल साले करेगा, वो जो है वो कामयाब और कामरान होगा। तो इस एतबार से आप देखिए कि अगर इंसान के अंदर जो लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम है, इसके अंदर जो अल्लाह ने एक बेहतरीन इंसान रखा है, वो निखर कर बाहर नहीं आ सकता जब तक के उसके मुकाबले में उसकी जिद बुराई ना हो मौजूद। मिसाल के तौर पर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने अपना एक वाकया, अपना एक तजुर्बा बयान किया है। असलाफ ने बयान किए हैं कि शैतान किस तरीके से अपने हथकंडे इस्तेमाल करता है, अपने जाल फेंकता है अलग अलग लोगों के ऊपर, गरीबों पर, अमीरों पर, बादशाहों पर, औरतों पर, मर्दों पर, मुबल्लिगीन पर, आलिम पर, जाहिल पर, आबिद पर, कैसे अपने जाल अलग अलग तीर चलाता है उनके ऊपर। ऐसे ही इसके ऊपर एक बहुत ही मारूफ किताब तलबीस इबलीस अल्लामा जौज़ी रहमतुल्लाह, उसके अंदर उन्होंने पूरी किताब में यही बताया है कि किस तरीके से शैतान और इबलीस अपने हथकंडे चलाता है अपने नेक, अल्लाह ताला के नेक बंदों के ऊपर।
अब आप देखिए, अब्दुल कादिर जिलानी ने अपना एक वाकया बयान किया है। बहुत बड़े आलिम थे, हाफिज थे, अल्लाह ताला की राह में मेहनत करते थे, जिद्दोजहद करते थे, आलम इस्लाम की एक मशहूर और मारूफ शख्सियत अब्दुल कादिर जिलानी रहमा, उनकी किताबें आज भी मौजूद हैं। उनके लेक्चर्स फुतूहुल गैब की सूरत में जो लिखे गए थे, वो लेक्चर देते थे, खुतबात, उसको लिख लिया जाता था, आज भी किताबी शक्ल में मौजूद है फुतूहुल गैब की सूरत में। और उनकी जो मसाइल के ऊपर किताब है गुनियतुत तालिबीन, आज भी मार्केट में अवेलेबल है, मौजूद है। लिहाजा वो अपना वाकया बयान करते हैं कि एक मरतबा उन्होंने आसमान के ऊपर एक आग देखी। देखिए कैसे अपने हथकंडे चलाता है वो, जैसे मूसा अलैहि सलाम ने आग देखी थी ना, ऐसे आग देखी। अब जाहिर से आते हैं, अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने कुरान पढ़ा था, मूसा अलैहि सलाम के वाकयात को और किस्सों को पढ़ा था। अब जाहिर सी बात है, एक आदमी जो इबादत नहीं करता, नमाज नहीं पढ़ता, उसके लिए तीर नहीं चलाएगा वो। वो जानता है कि अब्दुल कादिर जिलानी किस मकाम के ऊपर है। तो आग को देखा तो उसमें से आवाज़ आई, अनल्लाह, मैं अल्लाह हूँ, सेम जैसे मूसा अलैहि सलाम को आई थी। अब आदमी को इश्तबा क्या होगा कि ये तो वही बात है जो मूसा अलैहि सलाम वाला मामला हुआ था। तो उस वक्त चूँकि आपने तीन मरतबा थुतकारा, अल्लाह के नबी की तालीम है, नमाज की हालत में भी जब शैतान वसवसा डालता है तो जो है वो बाईं जानिब तीन मरतबा इंसान थुतकारे, थूकना नहीं, थुतकारना, औज़ु बिल्लाह, जब वसवसे डालता है तो फौरन अल्लाह की पनाह चाहिए। अगर ये इबलीस न बहका था, न वसवसा डालता, तो इंसान अल्लाह की पनाह लेता। इसके बनाए जाने की हिकमत, फौरन कहा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तू शैतान है, फौरन वो अपनी असली रूप में आ गया और कहा कि अब्दुल कादिर तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया। अच्छा, उसने ये कहा, ये तो कहा कि मैं अल्लाह हूं और मैंने तेरे ऊपर नमाज, रोजा, जकात, हज, ये सब माफ कर दिया, ये शरीयत है। आज एक मुसलमानों में बहुत बड़ा तबका है जो तरीकत का कायल है, शरीयत उसने छोड़ रखी है। ऐसे एक शख्स से मेरी भी मुलाकात हुई थी, रमज़ान में रोज़े नहीं रखता था, खाता पीता था, सब कुछ करता था, नमाज नहीं पढ़ता था। वो कहता है कि हमारी नमाज जो है वो खाने काबा में होती है, यहाँ बैठे बैठे, और शरीयत तुम्हारे लिए है। शरीयत का हासिल क्या है वो समझा रहा है मुझे, शरीयत का हासिल क्या है, शरीयत का हासिल ये है, अकीमिस सलाता ली ज़िक्री, नमाज को कायम करो मेरी याद के लिए, नमाज काय के लिए, मेरी याद के लिए। अब हमारा दिल 24 घंटे उसकी याद ही में रहता है, अब हमें नमाज की क्या जरूरत है। आदमी खाना किस लिए खाता है, पेट भरने के लिए, जिसका पेट ही भरा वो खाना खाएगा नहीं। तो तुम लोग शरीयत वाले हो, हम लोग तरीकत वाले हैं। तो लिहाजा जो है वो तेरे ऊपर जो है वो मैंने शरीयत को साकित कर दिया, अब तुझे नमाज, रोजे, जकात की कोई जरूरत नहीं। अब्दुल कादिर जिलानी ने कहा कि तू शैतान है, अल्लाह का रसूल, अल्लाह का महबूब अपने आखिरी वक्त में सहाबा के कंधे के ऊपर हाथ रखकर जमीन पर पांव को घिसटते हुए नमाज के लिए आता है, उसको नमाज माफ नहीं हुई, तो मेरी हैसियत क्या है, तू शैतान है। आज सोचिए, अब्दुल कादिर को तो अल्लाह ताला ने बचा लिया, मगर आज कितनी बड़ी तादाद है जो नमाज नहीं पढ़ती, रोजा नहीं रखती, कहते हम तरीकत वाले, ये शरीयत तो ये है इन लोगों के लिए, हमारे लिए नहीं है। आज बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की मौजूद है, इस फलसफे के साथ जमीन पर अल्लाह के चल रही है। शैतान अपने हथकंडे में, अपने जाल में उनको फांसने में कामयाब हुआ। अब उसने अपनी अगली चाल चली, छोड़ता नहीं है वो किसी सूरत में, कहा अब्दुल कादिर तेरे इल्म ने तुझे बचा लिया। फौरन चौंक गए, कहा कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मेरे इल्म ने नहीं, मेरे अल्लाह ताला ने मुझे बचाया है। तो मालूम हुआ ये जो एक के बाद एक अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की फिक्री तरफ वो हुआ, अल्लाह तबारक व ताला की तरफ उनका रुजू बार बार हुआ, लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम, अगर ये इबलीस का फ्रिक्शन नहीं होता, टकराव नहीं होता, तो ये फरोग, ये तरक्की मुमकिन थी।
ये अल्लाह ताला की मसलियत है इसके तख्लीक किए जाने की, जिसको उलमा ने असलाफ ने बयान किया। इसी तरीके से बंदों का गुनाह से डरना, अगर इबलीस न होता जो बंदों को गुनाह के अंदर मुलव्विस करता है, तो ऐसी सूरत के अंदर इंसानों के लिए जो है वो जाहिर सी बात है गुनाह से बचने का डर और खौफ ये नहीं होता। मिसाल के तौर पर आप देखें कि कुरान मजीद के अंदर सूरे मरियम के अंदर मरियम बिनते इमरान, अल्लाह के नबी ने आपके ताल्लुक से फरमाया कि मर्दों में कामिल बहुत हुए, अल्लाह की इबादत में अल्लाह की रजा हासिल करने में कामिल मर्दों में तो बहुत हुए, औरतों में बहुत कम हुई, उनमें से मरियम बिनते इमरान भी है। अब इस हवाले से आप देखें कि जब वो तन्हाई में थीं, अकेली थीं, उस वक्त एक खूबरू खूबसूरत एक नौजवान, उस सूरत के अंदर जो है वो फरिश्ता आपके सामने आ हाजिर होता है। अब मरियम है और ये फरिश्ता इंसानी सूरत में, मगर मरियम बिनते इमरान नहीं जानती, वो तो जानती है कि एक इंसान है, खूबरू इंसान है। उस वक्त वो पुकार उठती हैं, कालत, कहा उन्होंने, इन्नी औज़ु बिर्रहमानी मिनका इन कुंता तकिया, अगर तू अल्लाह ताला से डरने वाला इंसान है तो मैं रहमान की पनाह चाहती हूं तुझसे, तेरे शर से तुझसे रहमान की पनाह चाहती हूं, अगर तू अल्लाह से डरने वाला है। इसी तरीके से सूरे यूसुफ की तरफ आप जाइए, उधर भी उस दरबार के अंदर, उस महल के अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम को जिस वजीर ने अपने महल के अंदर जगह दी, उसकी बीवी है, यूसुफ अलैहिस्सलाम अकेले हैं और ये औरत है, और वो दावत देती है यूसुफ अलैहिस्सलाम को, और उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम पुकार उठते हैं, काला माज़ल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं, अल्लाह की पनाह पकड़ता हूं, लिहाजा इन्नहु रब्बी अहसना मसवाया, मेरे मालिक ने, मेरे रब ने मुझे बेहतरीन ठिकाना दिया, मुझे बहुत अच्छी तरीके से रखा, इन्नहु ला युफलिहु जालिमून, और जालिम लोग फला नहीं पाते। ये दो बड़ी मिसालें हमारे सामने हैं। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ला यखलुवन्ना रजुलुन बी इमरातिन इल्ला काना सालिसुहुम शैतान, कि तुम में से कोई भी इंसान जो है वो मर्द और औरत तन्हाई में इकट्ठे अकेले में न रहें, मर्द और औरत तन्हाई में ना महरम में न रहें, और इसलिए कि तीसरा उनके साथ शैतान होता है, ना महरम औरत है, और ऐसी सूरत के अंदर जो है वो इंसान उस तरफ अगर तवज्जो न दे और तन्हाई में औरत के साथ में, औरत मर्द के साथ में जबकि ना महरम है, तीसरा शैतान है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि शैतान दोनों की शर्मगाह के ऊपर फूंक मारता है और उनके अंदर ख्वाहिश पैदा करता है, इसलिए नबी ने दोनों को साथ में ना महरम है रहने से मना किया। अब जाहिर सी बात है कि इख्तियार हमारे पास है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हमारे सामने है, और दूसरी तरफ अल्लाह के नबी ने फरमाया कि शैतान यहां पर कौन सा हथकंडा चलाता है। हमारे सामने मिसाल है अल्लाह के नेक बंदों की, यूसुफ अलैहिस्सलाम की, मरियम बिनते इमरान की। अब ये जो शैतान जो है वो इस वक्त बहकाता है इंसान को, इंसान इस सिचुएशन में आने से पहले अपने आप को इस आजमाइश से पहले ही दूर रखे, तन्हाई में औरत के साथ ना रहे, ना औरत मर्द के साथ रहे तन्हाई के अंदर, क्योंकि तीसरा लाजिमन शैतान होता है। इख्तियार हमारे पास में है। इस एतबार से आप देखिए कि यहां पर इंसान को ये शैतान जो है वो आमादा करता है एक जुल्म और ज्यादती की तरफ, और अल्लाह ताला ने जिना को बहुत बुरी चीज बताया। इस एतबार से यहां पर बंदे अल्लाह ताला से डरते हैं इस गुनाह को करने से। अब आप देखिए कयामत के दिन अल्लाह ताला अर्श के साए में सात किस्म के लोगों को रखेगा, अगर उन्होंने जो आमाल किए हैं उनमें से एक अमल क्या है कि एक साहिबे हैसियत औरत किसी को गुनाह की तरफ दावत देती है,
तन्हाई है, कोई नहीं है, औरत भी साहिब हैसियत है, वो उसको गुनाह की दावत देती है और वो कहता है इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ। अब जाहिर सी बात है कि ये सात किस्म के लोगों को ये जो मकाम और मर्तबा मिला है, उनमें से एक ऐसा बादशाह है अदल करने वाला, शैतान उसको अदल करने से रोकता है। अगर ये ना होता, शैतान होता ही ना, तो ऐसी सूरत के अंदर ये मकाम अर्श के साए में एक आदिल बादशाह को मिलता? अपने नफ्स को रोकने वाले नौजवान को मिलता? ये जो मरातिब इंसान को मिलते हैं आखिरत के अंदर, कि वो इसी वजह से कि वो अल्लाह तबारक व ताला का डर और तकवा पैदा होता है और शैतान उस तरफ ले जाना चाहता है, इन दो राहों के अंदर वो अल्लाह ताला से डर के उसकी मर्जियात की तरफ जाता है और बुलंद दर्जात पाता है, अल्लाह के अर्श के साए में किसी को नहीं मिलता उसको मकाम मिल जाता है। एक मिसाल को सामने रखिए, इबलीस को बनाए जाने की मसलियत और हिकमत और उसकी चालें। एक बायोलॉजी का प्रोफेसर है, उसके अंदर वो अपनी तजुर्बागाह के अंदर एक्सपेरिमेंट कर रहा है और अपने तमाम स्टूडेंट्स को जो तितली के अंडे होते हैं छोटे छोटे, उसको रख कर उसको हीट दी जा रही है गर्मी, और वो तमाम स्टूडेंट्स को इंस्ट्रक्शन देकर जाता है कि देखो अभी थोड़ी देर में ये अंडे हिलेंगे, इसमें हरकत पैदा होगी और इसमें से वो तितली के बच्चे बाहर आएंगे, तो तुम में से सिर्फ ऑब्जर्वेशन करना और नोट डाउन करना तुमने क्या देखा, हाँ मगर कोई उनकी मदद नहीं करना। अब हुआ ये कि थोड़ी देर के बाद उन अंडों के अंदर हरकत पैदा हुई, वो प्रोफेसर वो उस्ताद चला गया, अब उसमें से तितली के अंडे निकलने लगे बाहर, वो निकल कर बाहर जो है थोड़ी देर रेंगते थे और उसके बाद उड़ना शुरू हो जाते थे। एक बच्ची को, एक लड़की को, स्टूडेंट को उन तितली के बच्चों पर रहम आया और उसने थोड़ी अंडे के खोल को खोलने में मदद की, एक दो तीन चार अंडों के। अब हुआ ये कि वो जिन अंडों में तितली के बच्चों को निकलने के लिए मदद की गई थी, थोड़ी देर वो रेंग कर मर गए और जिनकी मदद नहीं की थी वो उड़ने लगे। वो उस्ताद आया, कहा कि तुमने क्या किया, ये क्यों मर गए, तो कहा कि हमने इनकी मदद की। तो उसने बताया कि जब ये बच्चे बाहर निकलते हैं अंडे से, तो ये अपने परों से खौल के ऊपर मारते हैं, जिसकी वजह से उनका खौल वो टूटता है और उसको मारने की वजह से उनके बाजुओं में ताकत पैदा होती है जो उन्हें उड़ने में मदद देती है। तो ये जो हमारा इबलीस और उसकी जुर्रियत से मुकाबला होता है, इसी से हम ऊंची उड़ान भरकर अल्लाह ताला के मर्तबे और मकाम को बंदा पाता है, हत्ता के अर्श के साए में अल्लाह तबारक व ताला सात किस्म के लोगों को जगह देता है। वो आमाल देखिए आसान नहीं है, उन्होंने स्ट्रगल किया और ये जगह पाई, बहुत से लोग हासिल नहीं कर पाए, स्ट्रगल किया, इबलीस ने उनको बहकाया इंसाफ मत कर, मगर बादशाह ने इंसाफ किया। जिना कर सकता था, नहीं किया, अल्लाह को राजी किया, ये मकाम पाया। वो सातों के सातों काम आसान नहीं है। दाएं हाथ से सदका किया, बाएं हाथ को भी पता नहीं चला, वरना इंसान तो चाहता है कि वो उसकी नामवरी हो, लोग उसको जाने, ये आसान नहीं है। शैतान रियाकारी पैदा करने की कोशिश करता है, मगर यह कि उसने अपने अमल को खालिस अल्लाह के लिए किया तो यह मकाम पाया। ये अर्श के साए के नीचे मकाम और मर्तबा उसको मिला स्ट्रगल करने की वजह से, इबलीस और उसकी जुर्रियत से, अपने नफ्स से, जिसको वो बहकाने की मुसलसल कोशिश करता है। लिहाजा इसी के साथ साथ आप देखें कि बंदा अल्लाह ताला का मुख्तलिफ तरीकों से शुक्र अदा करता है इबलीस के बनाए जाने की और उसके जुर्रियत के बनाए जाने की मसलहत, इसलिए कि अल्लाह ताला ने नेमतें बेशुमार दी है इंसान को। वइन तउद्दु नियमत अल्लाहि ला तुहसुहा, अगर तुम अल्लाह ताला की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन भी नहीं सकते। अब इंसान अल्लाह ताला का जितना नेमतों के ऊपर शुक्र अदा करें, ये परत अल्लाह ताला के नेमतों की उसके ऊपर खुलती चली जाती है। मिसाल देखिए आप, मिसाल है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की।
इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब निकले हैं, उन्हें निकाला गया है उनके मुल्क से, उनके वतन से, उस वक्त वो नौजवान थे, जवान थे। उसकी दलील क्या है कि जब बुत शिकनी उन्होंने की थी, बुतों को तोड़ा था, तो उस वक्त एक जुमला आया है कि एक नौजवान है, एक यंग लड़का है। मालूम हुआ कि जिस वक्त उनको निकाला गया है वो जवान थे, और उसके बाद वो बूढ़े हो चुके हैं, मगर अभी तक कोई औलाद नहीं हुई। दुआएं पूरी नौजवानी, जवानी से लेकर बुढ़ापे तक दुआ मांगते रहे हैं औलाद के लिए। अब अल्लाह ने औलाद कब दी? बुढ़ापे के अंदर। अब आप देखिए, सिर्फ औलाद मिल गई इसका शुक्रिया अदा करे इंसान, मगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह का शुक्र अदा किया है उसके अंदर, शुक्र के अंदर कुछ अल्फाज शामिल किए हैं, वो क्या है? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहबली अलल किबरी इस्माइला व इसहाक इन्ना रब्बी लसमीउ दुआ। तमाम शुक्र और तारीफ है उस अल्लाह के लिए जिसने बुढ़ापे में मुझे इस्माइल और इसहाक जैसे बेटे दिए। औलाद नहीं दी सिर्फ, बल्कि बुढ़ापे में दी, इम्कान नहीं था। यही मिसाल ज़करिया अलैहिस्सलाम की आप देखिए, उन्होंने क्या कहा? ए अल्लाह, मेरी हड्डियां बूसीदा हो गई, मेरे बाल सफेद हो गए, मेरी बीवी बांझ हो गई, मगर मैं तुझसे दुआ करके, वलम अकुम बिदुआई का रब्बी शकिया, मैं कभी भी तुझसे दुआ मांगकर महरूम नहीं रहा। अब देखिए शैतानिया दो तरीके से इंसान को कैसे बहकाता है और इंसान कैसे तरक्की करता है अपने फिक्र और ईमान और अल्लाह के शुक्र के एतबार से, अगर इंसान अल्लाह ताला की पनाह पकड़े। एक अरसे से इंसान दुआ मांग रहा है, एक साल हो गया, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, चार साल हो गया, शैतान उसको वसवसा डालता है तेरी दुआ कबूल नहीं होने की, दूसरा रास्ता ढूंढ, उसको मायूस कर देता है। मगर ज़करिया अलैहिस्सलाम का हाल आप देखिए कि मैं तुझसे दुआ मांगकर कभी भी मायूस और महरूम नहीं रहा, हमेशा मैंने पाया है, अगरचे इस वक्त दरवाजे सारे बंद हो चुके हैं, मेरी बीवी बांझ है, मैं बूढ़ा हो चुका हूं, हड्डियां बूसीदा है, बाल सफेद है, मगर मैंने जब भी तुझसे दुआ मांगी है महरूम नहीं रहा। और इंसान को शैतान बहकाता है जब दुआ मांगता है, अल्लाह से उसको डिसकनेक्ट करना चाहता है कि वो दुआ मांगना छोड़ दे। और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बंदा अगर उजलत ना करे तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करता है। साहबा ने पूछा, मल इस्तेजाल या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल इस्तेजाल क्या है? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बंदा अल्लाह से दुआ मांगता है, मांगता है, मांगता है, और फिर कहता है मैंने मांगा, जुमा से जुमना आ गया, रमजान से रमजान आ गया, एक साल हो गया, नहीं मिल रहा, नहीं मिल रहा, और दुआ मांगना छोड़ देता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? मैं दुआ मांग कर महरूम नहीं रहा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवानी से लेकर बुढ़ापे तक दुआएं मांगी और फिर अल्लाह ताला का शुक्र भी उसी तरीके से अदा किया। मालूम हुआ हर मोड़ के ऊपर हमारी तरक्की, हमारे इस दुश्मन से हमको फायदा मिलेगा। जब हमें वसवसे में डालेगा, हमें उसमें से अपने लिए उस पूरी चाल को अपने फेवर में कैसे लाना है, ये हमें अल्लाह तबारक व तआला की किताब से, अल्लाह के नेक बंदों की जिंदगी से सीखना है कि उसने जाल फेंका, उसके जाल में वो खुद फंस गया, हमें और फायदा मिला। जो कहते दुश्मन से फायदा होता है, और दुश्मन से फायदा उठाने के तीन तरीके हमने क्या देखे कि दुश्मन को पहचानो, उसकी कमजोरी को पहचानो, अपनी ताकत जानो, अपनी कमजोरी जानो, तुम फायदे ही फायदे में रहोगे। इसी के साथ साथ आप देखें दो मिसालें और सुन लें। एक तो मेरी अपनी जिंदगी का मुशाहिदा और तजुर्बा, और दूसरी तरफ जो है वो एक और चीज जो समाज में, मुआशरे में खास तौर से औरतें, शादी हो गई, एक साल हो गया, दो साल हो गया, मुवहिद है, दुआ मांग रहा है, औलाद नहीं हो रही, दस साल हो गए औलाद नहीं हुई, दुआ मांग रहा है बीवी भी, सब लोग, मगर फिर क्या है, दोस्त अहबाब समझाने लग जाते हैं, अरे जाओ एक चादर चढ़ा के आओ, वहां से कोई खाली हाथ नहीं लौटता, ट्राई तो करो, दस साल से दुआ तो मांग रहे हो ना अल्लाह से, मिला क्या, जाओ इष्ट ट्राई करके आओ। कई लोग दिल के अंदर शुकूक और शुगात पैदा हो जाते हैं, या कोई और रास्ता। एक साहब, छह साल हो गए औलाद नहीं हुई, औरतें ताने देने लगी, ये क्या है मामला, ये है, अब वो फिर आदमी इधर उधर जाने लग जाता है, दुआ भी करता है, यहां भी जाता है। तो एक जिंदा वली, उसने उनके पास किसी ने पहुंचा दिया, ये पहुंचे, हकीकी वाकया है, पहुंचा, और पहुंचने के बाद जो है वो
उन्होंने कहा कि तुम 40 दिन तक नॉनवेज नहीं खाना, नॉनवेज नहीं खाना 40 दिन तक। ठीक है, डॉक्टर किसी बीमारी की वजह से खाने से मना कर दे कि शक्कर मत खाओ, मीठा मत खाओ, तेल मत खाओ, समझ में आती है, इस्लाम इसकी इजाज़त देता है, मगर औलाद के होने और नहीं होने से वेज और नॉनवेज का क्या लेना देना है। अब इन्होंने इरादा भी कर लिया कि ठीक ऐसा करेंगे। इत्तेफाक से मुलाकात हुई, दावत रखी गई, बुलाया तो कहा कि नॉनवेज नहीं खाएंगे। कहा क्यों? कहा कि पीर साहब ने मना किया है, औलाद नहीं हुई इसलिए। मैंने कहा एक चीज़ अल्लाह ताला ने हलाल की है, उसको तुम हराम क्यों करार देते हो? अल्लाह ताला ने अपने नबी को फरमाया, या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहलल्लाहु लका तबतगी मर्ज़ात अज़वाजिक। ए नबी, आप अपने ऊपर एक चीज़ हराम क्यों ठहराते जो अल्लाह ताला ने आपके लिए हलाल की है? लिहाजा जो है वो जब दलायल पेश किए गए, उसने इस्तेमाल किया, नॉनवेज खाया, कहा कि औलाद हो या ना हो हमें इस्तेमाल करना है, खाया, नॉनवेज खाया। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह 2 ही महीने में अल्लाह ताला ने उसकी बीवी की गोद भर गई, अल्लाह ने उसको साहिब औलाद बनाया। अब थोड़ी देर के लिए सोचिए कि ये 1 महीने का अरसा अगर गुजर जाता तो उसका अकीदा क्या बनता? 10 साल तक औलाद नहीं हुई, किसी ने मशवरे दिया एक चक्कर लगा के आ जाओ, लगा कर आया और अल्लाह ने मुकद्दर में उसी वक्त लिखा था, अकीदा क्या बन गया? इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुढ़ापे तक दुआ मांगते रहे, अल्लाह ताला को छोड़ा, उसकी तौहीद को छोड़ा। ज़करिया अलैहिस्सलाम की मिसाल मौजूद है, अल्लाह ताला जिसको चाहता है लड़के देता है, जिसको चाहता है लड़कियां देता है, जिसको चाहता है बे औलाद रखता है, जिसको सिर्फ लड़कियां, किसी को सिर्फ लड़के देता है, उसकी मर्जी है। वो अकेला अपने बंदों को औलादों से सरफराज करने वाला है, वो उन्हें खुशियां देने वाला है, वो रुलाने वाला, वो हंसाने वाला है, इसके अलावा किसी को कोई ताकत नहीं है। मगर आप देखिए कि यहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने जहां जहां हमें शैतान बहकाने के लिए आता है उसको टेबल हैज टर्न, उसको अपने फेवर में कैसे कर सकते हैं, वहां से हमारा एक दर्जा बढ़ता है, इसकी मिसालें मौजूद है। वो कब मुमकिन है? जब हम अपने दुश्मन को अच्छी तरह समझें, उसकी तमाम चालों को अल्लाह ने खोल दिया। कुरान मजीद के अंदर इबलीस और आदम का जिक्र 7 जगह पर आया है, 7 मकामात के ऊपर आया है, और हर मकाम के ऊपर अल्लाह ने उसकी कोई ना कोई चाल को बयान किया। जैसे वो क्या करता है, झूठा वादा और बातों को मुजयन करके बताता है। इससे पहले हमने देखा कि आदम अलैहिस्सलाम को उस दरख्त से करीब जाने से जब मना किया गया था तो उसने क्या कहा, मैं कसम खाकर कहता हूं तुम्हें क्यों रोका गया तुमको मालूम है इस दरख्त से? नंबर एक वो ये है कि तुम फरिश्ते बन जाओ, और नंबर 2 हमेशा हमेशा जन्नत में रहो। अब कौन है जो हमेशा जन्नत में नहीं रहना चाहे? और फरिश्ते बन जाओ, फरिश्तों को देखा था आदम अलैहिस्सलाम ने। अब ये है, ये वसवसा डाला, सजा कर बताई बात, धोखा दिया, और आदम और हव्वा ने वो दरख्त के करीब चले गए, और फिर जो कुछ हुआ हुआ। यही वो आदम के बच्चों के साथ भी करता है। इसी तरीके से आप देखें, अल्लाह तबारक व ताला जो बुलंदी देने वाला है, पस्ती देने वाला है। अल्लाह ताला अर्राफे है, अल्लाह अलखाफिज है। ये अल्लाह के अस्मा सिफात है। ये हमें कैसे पता चलती? इबलीस रुस्वा हुआ, आदम अलैहिस्सलाम सुरखरू हुए, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा को कबूल किया, अल्लाह ने वो कलिमात सिखाए, उनके दर्जात को बुलंद किया। अल्लाह अर्राफे है, अपने बंदों के दर्जात को बुलंद करता है। अल्लाह अलखाफिज है, पस्त करने वाला है। इबलीस और उसकी जुर्रियत को अल्लाह ने पस्त किया। नूह अलैहिस्सलाम, उनके ईमान वालों को लाने वालों को अल्लाह ने बुलंद किया, जो ईमान नहीं लाए अल्लाह ने उनको पस्त किया। अल्लाह अलखाफिज है, ये अल्लाह की तौहीद उसके अस्मा सिफात में से है। हमें कैसे मालूम हो इबलीस की तख्लीक की मसलहत कि अल्लाह ताला जो है वो अर्राफे है, अल्लाह अलखाफिज है, अल्लाह अलमुइज है, अल्लाह इज्जत देने वाला है, अल्लाह अलमुज़िल है। अल्लाह ताला ने इबलीस और उसकी जुर्रियत को जलील किया, अल्लाह ने अंबिया और उनके साथियों को दुनिया और आखिरत में इज्जत दी। ये अल्लाह की असमा और सिफात, जब तक कि ये नेगेटिव एनर्जी ना हो अल्लाह ताला की इन सिफात का इजहार बंदों के ऊपर नहीं होगा।
अल्लाह ताला ने इबलीस और उसकी जुर्रियत को बनाया। इसी तरीके से शैतान जो है वो अपने हथकंडे जो इस्तेमाल करता है वो ग्रेजुअली करता है। देखिए ये चाल उसकी बताई गई, एक मिसाल देखिए। एक दरख्त है, जमीन में मजबूती से गड़ा हुआ है पौधा, आप खींचेंगे तो नहीं निकलेगा, उसको पहले क्या करते हैं, ढीला करते हैं, छोड़ देते हैं, फिर ढीला करते हैं, छोड़ देते हैं, फिर ढीला करते हैं, छोड़ देते हैं। अब यकीन हो गया कि पूरी तरह ढीला हो गया तो उखाड़ के फेंकते हैं। ये तरीका शैतान भी इख्तियार करता है, देखता है कि आदमी मजबूती से दीन पर जमा हुआ है तो उसको पहले ढीला करता है, फिर ढीला करता है, फिर ढीला करता है, टाइम लेता है, ये उसका हथकंडा है। तो जाहिर सी बात है कि इंसान फौरन चौकन्ना हो जाए जब दीन के ऊपर वो इस्तकामत के साथ में है, तो उसको डायरेक्ट नमाज छोड़ने को नहीं कहेगा, इस्तकामत से हटने के लिए नहीं कहेगा, अरे ठीक है बाद में कर लेना ना, मना थोड़ी करता हूँ तुमको। अभी उसकी मिसाल देखिए, अल्लाह के नबी अहमद में, निसाई में और दीगर कुतुब हदीस में मिसाल मौजूद है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि शैतान जो है वो तमाम खैर और भलाई की राहों में बैठ जाता है। सबसे पहले वो आदम के बच्चों को घेर लेता है चार तरफ से, उसमें से सबसे पहली चीज है इस्लाम, कि वो इस्लाम जब इंसान कबूल करने के लिए आता है तो कहता है कि क्या तू अपने बाप दादा के दीन को छोड़ देगा, उसको छोड़ रहा है। जितने अंबिया ने दावत दी, कौमों ने क्या जवाब दिया, कालू वजदना अलैही आबाना, हमने अपने बाप दादाओं से यही पाया है, हमने अपने बाप दादाओं को यही करते हुए पाया है। तो शैतान क्या कहता है, अपने बाप दादाओं का तरीका छोड़ेगा। अबू तालिब की मौत का वक्त था, बुखारी में रिवायत है सूरह कसस की तफसीर के अंदर, इन्नका ला तहदी मन अहबबता, है नबी आप जिसको हिदायत देना चाहे नहीं दे सकते, अल्लाह जिसको हिदायत चाहता है देता है, आप जिसको पसंद करते उसको हिदायत नहीं दे सकते। अबू तालिब अपने आखिरी वक्त में है, अल्लाह के नबी मौजूद हैं, अबू जहल उतबा शेबा सारे शैतान की जुर्रियत इंसानों में से जो शैतान है वो भी घेरे हुए, अल्लाह के नबी भी वहां मौजूद है। अल्लाह के नबी कहते हैं कि चचा जान एक मर्तबा कलमा पढ़ दीजिए, मैं अल्लाह के सामने हुज्जत करूंगा आपके लिए, एक बार कलमा पढ़ दीजिए ला इलाहा इल्लल्लाह। एक तरफ से अल्लाह के नबी हैं, दूसरे तरफ अबू जहल कहता है अरे अबू तालिब क्या बाप दादाओं का तरीका छोड़ दोगे, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, शैतान इस्लाम से रोकने के लिए कहता है कि बाप दादाओं के तरीका छोड़ दोगे, मगर जब आदम के बच्चे उसकी मुखालिफत करते हुए इस्लाम को कबूल कर लेते हैं तो अब वो उसकी पहली हार हो गई, मगर वो चुप नहीं बैठता, फिर आगे आता है। उसके बाद जब बंदा अल्लाह की राह में हिजरत करने लगता है तो उस वक्त वो कहता है कि क्या तू अपनी जमीन छोड़कर जा रहा है, क्या तू ये आसमान जिसके नीचे, इस जमीन के नीचे तू परवरिश पाया इसको छोड़ेगा, अपने रिश्तेदारों को छोड़ेगा, मकान को छोड़ेगा, कारोबार को छोड़ेगा, सोच वहां जाकर क्या खाएगा क्या पिएगा, वहां पर तेरा कोई जानने वाला नहीं, कहां जाता है, उसको डराता है। लिहाजा अगर जो है मोमिन उसकी नाफरमानी कर उसकी बात नहीं मानकर हिजरत कर जाता है फिर भी वो चुप नहीं बैठता, फिर जब वो अल्लाह की राह में निकलता है अपनी जान का नजराना लेकर, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि कहता है कि बस ये नफ्स और माल की मशक्कत है, न जा, सोच तू मारा जाएगा, नतीजे में तेरी बीवी है उससे कोई और शादी कर लेगा, क्या हो गया है तुझको, और इस तरीके से उसको रोकने की कोशिश करता है। लिहाजा मर्द मोमिन अगर यहां भी उसकी नाफरमानी करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर ये वाजिब है कि अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर ये हक है कि अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल कर दे। अगर वो इस सफर के दौरान गर्क हो के मर जाता है, अल्लाह ताला के ऊपर यह हक है कि उसको जन्नत दे। वो अगर रास्ते से सवारी से गिरकर मर जाता है, अल्लाह ताला के ऊपर यह हक है कि उसको जन्नत दे, कि उसने हर कदम कदम के ऊपर इबलीस की मुखालिफत की, नतीजे के अंदर अल्लाह ताला ने उसको जन्नत दी। बताइए बकरियों की मखलूक इसके लिए जन्नत है, चौपायों के लिए जन्नत है, उनका मामला खत्म मिट्टी होने के बाद, वो सिर्फ वही करते हैं जो अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया है, उसके सिवा कुछ नहीं करते, जिस चीज पर उनको इब्तिदा में तखलीक किया था आज तक वही करते हैं। मगर हमारे लिए
अल्लाह ताला ने हमेश की जिंदगी और जन्नत रखी है, जिसका तकाजा यह है कि इंसान फ्रिक्शन के साथ इम्तिहान के साथ में गुजरे। लिहाजा इसी के साथ साथ आप देखें कि शैतान क्या क्या कर सकता है, मगर ऐसा नहीं कि हमारे सामने इंसानी सूरत में आ जाएगा। हाँ, इंसान वो है ओरिजिनल, मगर शैतान ने उसके ऊपर कब्जा कर लिया है पूरी तरह, वो बहकाने के लिए आ सकता है। मगर शैतान क्या क्या कर सकता है, कुरान और अहादीस की रोशनी में असलाफ ने उसको बताया है। मिसाल के तौर पर सूरह अनफाल के अंदर जिक्र है गज़वे बद्र का, उसके अंदर जो है वो शैतान वहाँ पर इंसानी भेस में आता है, और बनी बकर बिन केनाना इनकी जब ये कुरैश आगे निकल जाते हैं बद्र की तरफ, तो ये कबीला पीछे पड़ता है, तो उनको डर है कि ये कहीं हमारे खिलाफ़ बगावत न कर दे और पीछे से हमें नुकसान न पहुँचाए। उस वक्त इसी कबीले के एक शख्स सुराका बिन मालिक, उसकी सूरत धार कर शैतान जो है वो कुरैश को आकर हौसला देता है कि नहीं नहीं, हम सब तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे साथ जमकर हम मुकाबला करेंगे। यानी एक तरफ अहले इस्लाम को और मुसलमानों को वो उससे हटाने की कोशिश करता है, और दूसरी तरफ मुसलमानों के मुकाबले में इंसान शयातीन जिन्नात शयातीन को जमा कर देता है अहले इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ। लिहाजा जो है वो यहाँ पर जब फरिश्तों को नाजिल होते हुए देखा इसने, तो फिर दुम दबा के भागा है, कहा कि मैं वो देख रहा हूँ जो तुम नहीं देख रहे। इसी तरीके से याद कीजिए दारुन नदवा के अंदर, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दारुन नदवा में कुरैश जमा होकर मशवरा कर रहे थे कि हम नबी के साथ क्या करें, किसी ने कहा कि किसी पागल ऊँटनी के ऊपर नबी को बांध कर छोड़ देंगे, आप पागल ऊँटनी जहाँ ले जाकर डाल दे आपको। दूसरे किसी ने कहा कि खुली छत के मकान के अंदर आपको हम लोग कैदी बना देंगे, रात में सर्दी लगेगी दिन में गर्मी लगेगी, और इस तरीके से वो अपने अंजाम को पहुँचेंगे। कोई कुछ मशवरा दे रहा था। उस वक्त एक नजदी बूढ़े की सूरत लेकर शैतान यहाँ पर आया था, इंसान की सूरत लेकर। दोनों सिचुएशन कैसी है, बद्र कुफ्र और इस्लाम के दरमियान यौमुल फुरकान था, आज जीतेगा वो जो हक के ऊपर है। तो ऐसी क्लाइमेक्स की सिचुएशन के अंदर वो इंसान का रूप भी धार कर आ जाता है, और यहाँ पर अल्लाह के नबी के बारे में फैसला हो रहा था, वो नजदी बूढ़े की सूरत में यहाँ पर आता है, और आकर जो है वो अबू जहल जो मशवरा देता है कि हर कबीले से एक नौजवान को हम लोग लें, और सारे वो नौजवान इस कबीले का उस कबीले का, और सब बैक वक्त अल्लाह के नबी के ऊपर हमला करें माज़ल्ला, तो फिर बनु हाशिम बनु अब्दुल मुत्तलिब किस किस से टकराएगा। और इसकी ताईद की इस नजदी बूढ़े ने जो दरअसल शैतान था, ऐसे बड़े बड़े मामलात में वो इंसानी सूरत भी धार लेता है। इसी के साथ साथ जो है वो आप देखिए अल्लाह के नबी ने अल्लाह ताला ने हमें कुछ तरीके बताए हैं उससे मुकाबला करने के, इसको हम इंशाअल्लाह कल भी देखेंगे, मगर आज कम से कम हम दो चीज़ों को देखें जो हमारे 24 आवर्स के अंदर इससे हमारा सामना है। नंबर एक, जब भी हम रात हो जाए औज़ु बिल्लाह कहकर दरवाजे को बंद करें, शैतान को एंटर होने न दें। जब हम खाना खाने के लिए बैठें अल्लाह का नाम लेकर खाएं, दस्तरखान पर कोई खाना गिरा है कोई लुकमा गिरा है प्लेट में उसको साफ करके खाएं, क्योंकि जो भी हम खाना छोड़ देते हैं वो शैतान खाता है, ताकत पाता है एनर्जी पाता है और उस ताकत को हमारे खिलाफ इस्तेमाल करता है। इसलिए प्लेट को दस्तरखान पर पड़ी हुई चीज़ को अच्छी तरीके से साफ़ सुथरा करके खाना। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ीलू फ़इन्ना शयातीना ला तक़ीलू, कैलूला किया करो, शैतान जो है वो कैलूला नहीं करता है। यानी दोपहर में थोड़ी देर के लिए आराम करना, चाहे 10 मिनट हो चाहे 15 मिनट हो, शैतान नहीं करता। फिर ताज़ा दम होना अल्लाह की इबादत के लिए, रोज़ी हासिल करने के लिए, अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए। कुछ काम सुबह से लेकर शाम तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताए हैं, और साथ ही साथ जो है वो कुरान मजीद की तिलावतों में ख़ास तौर से सूरतुल बकरा की तिलावत घर में करना, घर के अंदर नवाफिल नमाज़ें पढ़ना, अपने घर को कब्रिस्तान नहीं बनने देना,
अगर शैतान और उसकी ज़ुर्रियत घर में है, भाग जाएगी कुरान की तिलावत और नवाफिल के अहतमाम से। और दूसरे, सूरतुल बकरा जिस घर में पढ़ी जाती है, शैतान उसमें से भाग जाता है, और अगर पढ़ी जाती वो नहीं है तो दाखिल नहीं होता है। तो गोया कि अगर रोज़ाना हम नहीं पढ़ सकते, 286 आयतें हैं इसके अंदर, 40 रुकू हैं सूरह बकरा में, डेली एक एक रुकू अपने घर के अंदर बावाज़े बुलंद पढ़ें, 40 दिन के अंदर सूरह बकरा ख़त्म होगी, फिर दोबारा पहला रुकू, फिर दूसरा रुकू, तो ये सारे आमाल हैं जिसको हमें इख्तियार करना है ताकि हम शैतान हमसे दूर रहे, हम शैतान की चूक से अपने आप को बचा सकें। इंशाल्लाह कल मज़ीद शैतान के कुछ हथकंडे जो हमारे डे टू डे लाइफ से मुताल्लिक हैं, जैसे मिसाल के तौर पर जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं, जब हम रुकू में जाते हैं, सजदे में जाते हैं, तो शक होने लगता है कि मेरी हवा छूट गई है, रिया खारिज हो गया है, ऐसा महसूस होता है। साहबा ने अल्लाह के नबी से कहा कि ऐसा हमें वसवसा आता है, तो कहा ये शैतान है, उसका नाम बताया, और जब तुम नमाज पढ़ते हो तो ये वसवसा दिल में डालता है कि तुम्हारा वजू टूट गया है, तो उस वक्त जो है वो जब तक के आवाज़ ना आए और जब तक के बदबू ना आए तुम अपनी नमाज को जारी रखो। कितना बारीकी के साथ वो करता है, जब अजान होती है भागता है, भागता है जब अजान होती है, तो उसके बाद जब अजान ख़त्म होती है फिर चला आता है वो। अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हें वो ऐसी जगह से देखते हैं जहाँ से तुम नहीं देख सकते। अजान ख़त्म होने के बाद वापस आता है, फिर जैसी अकामत शुरू होती है फिर भाग जाता है वो, और जैसी अकामत ख़त्म होती है वैसे ही फिर आता है। इसलिए सब बंदी जब नमाज की हो दरमियान में गैप ना छोड़ें, अगर हमने गैप छोड़ा है शैतान वहाँ पर एंट्री करेगा, इसलिए हमें पूरी तरीके से चाक व चौबंद रहकर अपने इस दुश्मन को पहचानना है, इससे मुकाबला करना है। लिहाजा हकीकत यह है कि अल्लाह के नबी ने बताया कि बाज़ी दफ़ा ऐसा भी होता है कि शैतान अल्लाह के मोमिन बंदों से डरता है, इसकी मिसाल उमर इब्न अल खत्ताब हैं रज़ी अल्लाह अन्हु। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमें हमेशा नेक लोगों की जमात में रहना चाहिए, मिलजुल कर रहना चाहिए। जब हम ऐसे मिलजुल कर रहते हैं तो आपने परिंदों को उड़ते हुए देखा होगा, जो इकट्ठे उड़ते हैं उनमें जो कमज़ोर होता है वो भी उनके साथ चल पड़ता है, ऐसे हम नेक लोगों के साथ में रहेंगे, अगर हमारी कोई कमज़ोरी है तो ये हमारा दुश्मन हमसे दूर रहेगा, हम पर हमलावर नहीं होगा। लिहाजा अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन की समझ अता फरमाए, अपने इस जो दुश्मन को हमें समझने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला हमें इसको दुश्मन की तरह ही ट्रीट करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक दें। अकूलु कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।